शैतान रज़ीम बसमिल्लामानी शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है और नबी करीम हज़रत मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बेहद रुद्लम अल्लामक नाजरीन आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल की जाना मैं कौन नाजरीन कराम आज की इस वीडियो में हम आपको हज़रत सुल्तान बाहू रहमतल्ल के ज़िक्र कलबी के बारे में अकवाल बताएंगे, जो यकीनन आपके लिए दिलचस्पी का बाइस होंगे नाजरीन कराम हज़रत सुल्तान बाहू रहमतल्ल फकर में फरमाते हैं कि हर जानदार का दिल अल्लाह का ज़िक्र करता है कुछ का मदूम है और कुछ का मालूम हज़र सुल्तान बाहू रहा फरमाते हैं कि ज़िक्र इलाही से कलब में दस सिफात पैदा होती हैं नाजरीन कर हज़र सुल्तान बाहू रहाम फरमाते हैं इलाही की तासीर से कलब आफ्ताब की तरह रोशन हो जाता है और वजूद में किसी किस्म की तारीकी नहीं रहती हज़र सुल्तान बाहू फरमाते हैं कलब गहरे दरिया की मानद हो जाता है इसमें जो कुछ भी गिरे नापाक नहीं रहता और फिर फरमाते हैं कलब आतिश इश्क इलाही से भर जाता है और फिर फरमाते हैं कलब चश्मा आब हयात से भर जाता है जो भी ये आब हयात पी ले हयात अब्दी पा जाता है उसका दिल जिंदा और नफ्स मुर्दा हो जाता है और फिर हज़रत सुल्तान बाहू रहा फरमाते हैं कलब सखावत का कान बन जाता है जिससे ज़ाहिर बातिन मबूद हकीकी की इबादत में मुस्तरक रहता है और फिर फरमाते हैं कलब तलस्मात की मानिद होता है ज़िक्र अल्लाह की बरकत से इन तलस्मात को भसम करके के ख़ज़ाना मार्फत इलाही पा लेता है और फिर फरमाते हैं कलब हर राह हकीकत को आईने की तरह देख लेता है। हजरत सुल्तानुल आरिफिन सखी सुल्तान बाहू रम् फरमाते हैं कलब चराग की तरह रोशन हो जाता है और फिर हज़रत सुल्तानुल आरिफिन सखी सुल्तान बाहू रमतल फरमाते हैं कलब इलाही की बार रहमत से हरा भरा हो जाता है और फिर फरमाते हैं कलब कुर्ब इलाही का वासिल बन जाता है और फिर उसके मद्देनजर हमेशा अल्लाह की जात रहती है नाजरीन कराम हजरत शाह शमस तब्रेज रहमतल की मुलाकात जब मौलाना जलालुद्दीन रोमी से हुई तो आप रहाम ने फरमाया मौलाना कलमा आता है इस सवाल पर मौलाना रोम रहा बहुत हैरान हुए और कहने लगे कि हज़रत अगर मुझे कलमा नहीं आता तो फिर किसे आएगा मौलाना साहब ने सत्तर किस्म की किरत से कलमा सुनाया जिसे सुनकर हजर शाहमस रहमत ने फरमाया ये गलत है आप दो बर्तन मंगवाएं मैं कलमा पढ़कर सुनाता हूँ मौलाना रोम ने दो प्लेटें मंगवाईं आप रहमत ने प्लेटों को ऊपर नीचे जोड़ कर लाईला का सांस खींचा तो ऊपर वाली प्लेट छत से जा लगी और जब इल्ला की सांस की ज़रब दिल पर लगाई तो दोनों प्लेटें आपस में मिल गईं, जिस पर हज़र शाह शमस रहा ने फरमाया सही कलमा वो है जो बंदे को मौला से इस तरह मिला दे जिस तरह प्लेटें आपस में मिल गई हैं नाजरन क़राम, जिस शख्स को जिक्र कल्ब ख़ास हासिल होता है उसके दिल की आंख खुल जाती है उसकी आंख से इसम अल्लाह और जिक्र अल्लाह के सिवा कुछ नहीं देखा जाता नाजरीन कराम जिक्र कल्बी दिल को जो गोश्त का लोथरा है कसब से जुम्बिश देने का नाम नहीं है बल्कि जिक्र कल्बी जुम्बिश दिल की बजाय मुशाह कल्बी का नाम है नाजरन कराम कलब तीन लफ्ज़ों से मरकब है काफ से मुराद करब इलाही लाम से मुराद लकए इलाही बे से मुराद बका बिल्ला होना है जो कलब एक दफ़ा बेदार हो जाता है वो हमेशा रवायत रबूबियत में मुशरक और दिदारे इलाही के लिए मुश्ताक रहता है नाजिर कर इन शाह जल्द एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होंगे वीडियो पसंद आने की सूरत में हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकॉन के बटन को ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी आइंदा आने वाली मजीद मालूमती वीडियोज़ आप तक बर वक्त पहुँचती रहें अल्लाह नगेबान